गाइस गुड मॉर्निंग। कल बहुत देर से दो हाँ 2 बज के सोया था और वहाँ में उसके बाद अलार्म जो दिया फिर था कि कोचिंग का, लेकिन मुझे पर इतना नींद आया पता नहीं। तो अभी ब्रश करके ब्रेकफास्ट करूँगा। अब तो मेरे दादी को घूमने जा आज तो मजा करके खाएंगे। घर का है सब। बैम्बू शूट है, लास्ट सीजन का बैम्बू शूट है और ये विंटर मेलन, लीफ ऑफ, देखो देखो सब लोकल घर का है। आज तो खाएंगे पेट भर के। बहुत दिनों से लोकल छाप से नहीं खाया। इसके लिए आज वेज है, इसको दादी जी वेज खाते हैं। ये सोयाबीन और दाल। ये 1 hour later. मुंह खुला गाँव की शुदा दिलाया है गाँव से। बैम्बू शूट में देंगे ये राइस फ्लोर। खाना खाऊंगी फटाफट से। मेरे को बहुत भूख लगी है। बैम्बू शूट बहुत ही डिलीशियस। पेट भर के खाया। बहुत दिनों के बाद बैम्बू शूट खाया। मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। The next day. हेलो गुड मॉर्निंग। अभी नहाना ही पड़ेगा क्योंकि आज मेरी मम्मी को देखा था आज। आज का लंच। A few moments later. तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो को अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। बाय।